हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ रोको और आप देख रहे हैं रोको कार्टून। हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू। हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ रोको और हमारा बुलडोजर भी आ चुका है और हम करेंगे लोगों की मदद। अब हम चलेंगे मैप पर। हाय रोको, हमारे इलाके का रोड बिल्कुल खराब हो चुका है। मेहरबानी फरमा कर हमारा ये रोड बना दे। ओके, अब हम बनाएंगे अपना बुलडोजर। सबसे पहले हम इसमें टायर लगाएंगे और अब इसमें हम फ्रंट का ग्रिल लगाएंगे और इसका केबिन लगा देंगे और हमारा बुलडोजर तैयार हो चुका है। और अब हम जाएंगे आगे। हाँ दे तुम दोस्तों, चलो चलते हैं वहाँ पर रोड बनाने। अब हम जाएंगे उस जगह पर जहाँ पर हमने रोड बनाना है। दोस्तों, आप भी अपने रोडों का ख्याल रखें। दोस्तों, आप लोग आ गए। आप हमारे इलाके का रोड सही कर दीजिए ताकि हम लोगों को आने जाने की सहूलत हो जाए। आप तमाम दोस्तों का शुक्रिया। अब हम एक्सलेटर की मदद से इस तमाम रोड को साफ कर देंगे ताकि हमें काम में आसानी हो। अब हम इसके तमाम साइन बोर्ड्स उतार देंगे और इस ट्रक पर डाल देंगे और ये सारे बोर्ड हम उखाड़ देंगे। इसी तरीके से हम इस बोर्ड को भी उतार देंगे और हमारा ये ट्रक इसको गोदाम में ले जाएगा। अब हम ये इस बोर्ड को भी उतार कर इस ट्रक पर रख देंगे। और दोस्तों, अब हम चलेंगे अगले मंजिल पर। अब हम बुलडोजर की मदद से इस जगह को मुकम्मल तरीके से साफ कर देंगे और ये सारा गंद हटा देंगे। चलो चलते हैं फ्रेंड्स। अब हमारा डंपर इस रोड की सफाई कर रहा है। दोस्तों, ये बहुत ही खराब हो चुका है। दोस्तों, हम अपने बुलडोजर की मदद से इस जगह को मुकम्मल तौर पर साफ करेंगे ताकि हमारा अगला काम आसान हो सके। और दोस्तों, ये काम मुकम्मल हो रहा है। दोस्तों, आप देख सकते हो ये जगह क्लियर हो चुकी है और अब हमारा मिक्सर मशीन भी आ चुका है। अब हम इस रोड पर सीमेंट डालेंगे ताकि ये रोड बिल्कुल नया हो जाए। दोस्तों, हमारा मिक्सर मशीन अपना काम बहुत तेजी से कर रहा है। दोस्तों, आप भी अपने इलाके के रोड का ख्याल रखें। दोस्तों, हमारा मिक्सर मशीन अब इस रोड को मुकम्मल तौर पर कंप्लीट करने वाला है। और दोस्तों, ये कंप्लीट हो चुका है। आप देख सकते हैं दोस्तों। और अब बारी आती है रोड रूलर की, जिसकी मदद से हम इसको प्लेन करेंगे। और हमारा रोड रूलर आ चुका है, इस रोड पर इसको बराबर करेगा। और हमारा रोड रूलर बड़े बेहतरीन तरीके से काम कर रहा है। दोस्तों, हमारे रोड रूलर ने हमारी एक साइड कंप्लीट कर दी है और अब हमारा ये रोड रूलर बहुत प्यारा काम कर रहा है और इसका काम मुकम्मल हो चुका है।
दोस्तों आप देख सकते हैं इस रोड को। और अब बारी आती है प्रिंटिंग मशीन की, जिसकी मदद से हम इस रोड पर लाइनें लगाएंगे ताकि ये और खूबसूरत लगे। अब हम इसमें पीला रंग डालेंगे ताकि ये पीला रंग हम कर सकें। और अब हमारी प्रिंटिंग मशीन आ चुकी है। और ये अपना काम बड़े बेहतरीन तरीके से कर रही है। और दोस्तों अब हम इसमें सफेद रंग डालेंगे ताकि हम इस पे सफेद लाइनें भी लगा सकें। और अब हमारी मशीन आ चुकी है सफेद लाइन लगाने के लिए। दोस्तों ये सफेद लाइनें इसलिए होती हैं ताकि गाड़ियां ओवरटेक ना कर सकें, वो एक सिंक में चलेंगी। दोस्तों अब हमारी ये साइड की पट्टियां भी रह चुकी हैं और अब हम इन पट्टियों को भी बराबर करेंगे। दोस्तों अपने इलाके के रोड का ख्याल रखें, ये हमारी सहूलत के लिए होता है। दोस्तों अब आप देख सकते हैं ये रोड मुकम्मल हो चुका है। और अब बारी आती है क्रेन की, जिसकी मदद से हम इस पर साइन बोर्ड लगाएंगे। चलो चलते हैं। दोस्तों अब हम इस पर बारी बारी बोर्ड लगाएंगे। ये है स्पीड का बोर्ड, ये है एहतियात करने का बोर्ड, ख्याल रखें। और ये है राइट जाने का, और ये बोर्ड है रुकने का। दोस्तों आप अपना ख्याल रखें। दोस्तों आप लोगों ने इतना अच्छा रोड बनाया है कि ये जिंदगी भर खराब नहीं होगा। थैंक यू। हिप हिप हुर्रे। फ्रेंड्स अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।